कभी बारिश में भीगे हो तो सोचा होगा ना, अरे ये बूंदे सीधे क्यों नहीं गिरती। तो चलो आज रीजन पता करते हैं। जब बारिश की बूंदें आसमान से नीचे आती हैं तो ग्रेविटी उनको नीचे खींचती है, लेकिन साथ में हवा भी अपनी तरफ से जोर लगाती है। जैसे ही बूंदें गिरती हैं, हवा का फ्लो उन्हें टेढ़ा मेढ़ा कर देता है। बात तो मजेदार यह है कि बूंदों का साइज भी मैटर करता है। छोटी छोटी बूंदों पर हवा का असर ज्यादा होता है, बड़ी बूंदों पर थोड़ा कम। और जब तेज हवा चलती है तो बूंदें और भी ज्यादा तिरछी हो जाती हैं। तो नेक्स्ट टाइम जब बारिश में भीगो तो याद रखना, ये टेढ़ी मेढ़ी बूंदें हवा और ग्रेविटी के बीच का खेल है। समझ गए ना अब बारिश हमेशा तिरछी क्यों आती है।